हम अलग अलग देश में रहेंगे, एक दूसरे से बहुत दूर, ना फोन पर बात करेंगे और ना ही मैसेजेस पर। और जैसा कि तुम चाहते हो, हम एक दूसरे से बिल्कुल अलग रहेंगे। अगर हम में से किसी को भी ऐसा लगा कि हमें एक दूसरे की जरूरत है, तो अगले साल रिश्ता जोड़ने के लिए हम यहाँ फिर से मिलेंगे। इसमें जो तेरा